जय हिंद मेरे सभी प्यारे साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल धाकड़ कॉम्बो क्लासेस में। दोस्तों आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट, दोस्तों ये अभी बहुत बड़ा मुद्दा बन चुका है। मुद्दा क्यों दोस्तों? पहले केवल शिफ्ट 2 के बच्चों को इसमें दिक्कत आ रही थी, लेकिन दोस्तों लगातार जैसे जैसे हम बच्चों तक जुड़ते गए, लगभग हर एक बच्चे मतलब दोस्तों हर शिफ्ट के बच्चों की दिक्कत यही है कि सर हमें ये समस्या थी, सर हमें ये समस्या थी। किसी को दोस्तों कीबोर्ड की समस्या थी, किसी को दोस्तों वहां के जो इन्विगिलेटर हैं उन्होंने गलत सलाह दी थी। तो सब दोस्तों सभी के मन में कुछ गलत मिस इंडिकेशन दिया गया, जिसके कारण उनका टाइपिंग टेस्ट अच्छा होने के बावजूद भी खराब हो गया। इसमें किसी भी छात्र की कोई गलती नहीं है, क्योंकि उन्होंने अपनी तरफ से 100% एफर्ट देना चाहा, लेकिन उन्हें 100% एफर्ट नहीं देने दिया गया। तो दोस्तों हमारा ये कहना है, लगातार अपन इस अभियान की ओर चल रहे हैं और दोस्तों आज लगभग हमने सभी आरआरबी जोन को मेल किया है, अपनी कंप्लेंट डाली है, लेकिन किसी का भी दोस्तों मेल का हमें रिप्लाई नहीं आया है। अब हमें करना क्या है? तो हमने दोस्तों डिसाइड किया है, सभी हमारे जो ग्रुप है दोस्तों, यदि आपने ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में दोस्तों टेलीग्राम चैनल की लिंक दी गई है, उसको दोस्तों आप ज्वाइन कर लीजिए। वहां पर सभी प्यारे दोस्त मिलकर इस समस्या का समाधान ढूंढ रहे हैं। और दोस्तों कर क्या रहे हैं, हम लोग एकजुट होकर कल सुबह 11 बजे के टाइम पे ट्विटर कैंपेन चलाने वाले हैं। दोस्तों कल सुबह 11 बजे के टाइम पे ट्विटर कैंपेन चलाने वाले हैं। यदि आप में से भी किसी दोस्त को लगता है कि उसके साथ नाइंसाफी हुई है, उसको ऐसा लगता है कि हाँ सर हमारे साथ भी गलत हुआ है, तो दोस्तों आइए चैनल को ज्वाइन कीजिए और दोस्तों सब लोग साथ में मिलकर इस अभियान को चलाएंगे। देखिए दोस्तों, आपका टाइपिंग टेस्ट अच्छा गया है, ये अच्छी बात है, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि जिन बच्चों का खराब गया है उनको टाइपिंग नहीं आती थी। दोस्तों वो भी अच्छी टाइपिंग कर सकते थे और वो करना भी चाहते थे, लेकिन उनको मिस गाइड किया गया, जिसकी वजह से वो ये नहीं कर पाए। इसका मतलब ये कहीं से कहीं तक नहीं है कि वो लोग सक्षम नहीं थे, ठीक है। हो सकता है दोस्तों आप लोगों ने किसी की नहीं सुनी, उनके मन में ज्यादा डर था। जॉब को लेकर हर किसी के मन में आज की डेट में डर है दोस्तों। हो सकता है कि आप मेरी बात से सहमत ना हो सकता है कि जितने भी बच्चे सीबीटी एसटी से डरे हुए हैं या जिनको भी लग रहा है कि हम बहुत मुश्किल में हैं, उनकी भावना को दोस्तों अभी आप नहीं समझ पा रहे होंगे, लेकिन कल को जब आपको इनकी जरूरत पड़ेगी, भविष्य में दोस्तों हर किसी को किसी ना किसी की जरूरत तो पड़ेगी, ये निश्चित वाली बात है। लेकिन यदि आज आपने इनका साथ नहीं दिया तो कल आपको अभी ये साथ नहीं देंगे। इस वाली बात को आपको अच्छे से समझना चाहिए। तो करना क्या है दोस्तों, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करना है, जिससे कि दोस्तों ये हमारा जो ट्विटर कैंपेन है, अभियान है, ये सफल हो पाए। करना क्या है दोस्तों, सामने आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, ये दोस्तों हमारा हैशटैग है। इस वाले हैशटैग को कल सुबह 11 बजे हमें ट्वीट करना है, रेलवे मंत्रालय को करना है, पीएमओ ऑफिस में करना है, ठीक है दोस्तों। और एक चीज और, जैसा जैसा इसमें वर्ड लिखा है वैसा वैसा हमें ट्वीट करना है। ट्वीट के ऊपर रिट्वीट रिट्वीट करते ही जाना है दोस्तों। यदि कुल मिला के हम 2000 3000 4000 5000 बच्चे भी यदि मिलकर ये सारा काम कर दें, तो दोस्तों जाहिर सी बात है कि इसका रीशेड्यूल करवाया जाएगा। किसी भी बच्चे को ये टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और यदि किसी के मन में ऐसा है कि सर हम अकेले क्या कर पाएंगे, तो ये बिल्कुल मत सोचना तुम अकेले क्या नहीं कर पाओगे। यदि दोस्तों 1000 बच्चों ने भी शिद्दत से ट्वीट किया, तो दोस्तों निश्चित वाली बात है कि रेलवे को आपका रीशेड्यूल जारी करना पड़ेगा। आप विश्वास मानिए दोस्तों। तो शिद्दत के साथ अपनी मेहनत पर भरोसा रखिए और दोस्तों जो मैं कह रहा हूं उस वाली बात को अच्छे से करिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है टेलीग्राम चैनल का, उसको ज्वाइन कर लीजिए। आपको जो हैशटैग दिखाई दे रहा है, इस वाले हैशटैग को कल सुबह 11 बजे दोस्तों ट्विटर पे चलाना है, ठीक है। ट्विटर पे दोस्तों इतना ट्वीट करना है, इतना ट्वीट करना है हद से ज्यादा, ठीक है। 14 अगस्त को दोस्तों, 15 अगस्त को नहीं है, ये 14 अगस्त को है, यानी कि कल, ठीक है। क्लियर है? तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए दोस्तों। जब अपन ज्यादा लोगों तक जोड़ पाएंगे, तभी दोस्तों हम अपने इस अभियान को सफल बना पाएंगे। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।